डब्ल्यूएचओ ने बच्चों में सर्दी और खांसी के इलाज के लिए इस्तेमाल होने वाले कफ सिरप के खिलाफ दुनिया भर में अलर्ट जारी किया है। खांसी की दवाई मेडन फार्मास्यूटिकल्स नामक एक भारतीय कंपनी द्वारा बनाई गई है। कंपनी ये 4 कफ सिरप बनाती है। इन 4 कफ सिरप के खिलाफ हाई अलर्ट जारी किया गया है और डब्ल्यूएचओ ने दुनिया भर के देशों से इन 4 कफ सिरप को खरीदना बंद करने को कहा है। पश्चिम अफ्रीका के गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत के बाद अलर्ट जारी किया गया है। इन 4 कफ सिरप से बच्चों का सर्दी खांसी का इलाज चल रहा था। हे भगवान, 66 बच्चों की मौत, हृदय विदारक। डब्ल्यूएचओ के मुताबिक जिन बच्चों की मौत हुई है उनकी उम्र 5 साल से कम थी और उनकी मौत किडनी फेल होने की वजह से हुई थी। विशेषज्ञों के अनुसार कफ सिरप के अन्य लक्षण में सर्दी, सिर दर्द, दस्त, पेशाब करने में असमर्थता, उल्टी, चक्कर आना और तीव्र गुर्दे की विफलता जिससे मृत्यु हो सकती है शामिल है। डब्ल्यूएचओ ने चौंकाने वाली 66 मौतों के बाद अलर्ट जारी किया। 5 अक्टूबर 2022 को डब्ल्यूएचओ के महानिदेशक टेड्रोस एडहेनॉम घेब्रेयेसस ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, भारतीय कंपनी द्वारा बेचे गए इन 4 उत्पादों को अन्य देशों में भी वितरित किया गया हो सकता है। याद रखें कि इन्हें अब और ना खरीदें। भारत के केंद्रीय औषध मानक नियंत्रण संगठन ने हमें डब्ल्यूएचओ को सूचित किया है कि निर्माता ने केवल गाम्बिया को कफ सिरप की आपूर्ति की थी। हम इसके बारे में जानते हैं। हालांकि हम सभी देशों को और अधिक नुकसान से बचने के लिए अधिक सावधान रहने की सलाह देते हैं।